जब हमारे क्या नाम आका नाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस पर आप नहीं करोगे, उस पर आप एफआईआर दर्ज करोगे तो जाहिर बात है ना, हम लिख ही नहीं सकते। हम हमारे लिखने के अधिकार का हनन होगा तो उसके लिए तो हमें तो सड़कों पे तो आना पड़ेगा, या दूसरे जाहिर बात है कि हमें हमारे क्या नाम है आवाज़ को खामोश करा जा रहा है, या दूसरे धर्मों के लोग अपने नारे लगाते हैं, उनको कुछ नहीं, जहाँ हम लगाएं तो हमारी आवाज़ को बंद करा जाए। जाहिर बात है, बिल्कुल ही हमें टारगेट करा जा रहा है।